कफ सिरप शरीर में जाकर कफ को पतला करता है और खांसी को कम करने में मदद करता है। यह सिरप मुख्यतः गले की जलन को मिटाने और खांसी के रिस्पॉन्स को कम करने में सहायक होता है। कफ सिरप में कई सामग्रियां होती हैं जो गले की सूजन को कम करती हैं और कफ को निकालने में मदद करती हैं। ये सिरप खासकर तब उपयोगी होते हैं जब हमें खांसी से आराम की आवश्यकता होती है। कफ सिरप लेने के बाद व्यक्ति अक्सर बेहतर महसूस करता है और उसे आराम मिलता है। सही कफ सिरप का चयन करना और डॉक्टर की सलाह लेना बहुत महत्वपूर्ण है। कफ सिरप का उपयोग करने के बाद व्यक्ति जल्दी ठीक हो सकता है और फिर से अपनी सामान्य गतिविधियों में लौट सकता है।